कब से? लोअर बैक में तो नहीं है आपको पेन, और कहीं पे भी नहीं है, बस सिर्फ से घुटने में ही। ठीक है, पाँव की उंगली में तो नहीं आता था? हाथ में होता है। इस पर आपने कोई पट्टी वगैरह चढ़ाई है? ये उतारें, इसके ऊपर कुछ भी नहीं चढ़ाना है, ये उतार दें जी। इसके ऊपर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं चढ़ाना, ठीक है। ये इससे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट है, ठीक है, ऐसे कुछ नहीं, ठीक है। नहीं, गरमाइश नहीं होती, ब्लड सर्कुलेशन को रोकती है, ठीक है। ढीला छोड़ दें बिल्कुल, रुकने को। टांग को सीधा करें, फोल्ड करें, सीधा करें, फोल्ड करें, फिर सीधा करें, फोल्ड करें, ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ दें टांग को। चेक करें, अभी चेक करें अभी कैसा दर्द ठीक हुआ है या है? अभी ठीक है, अभी दूसरे में भी है, ठीक, बैठे। इसका तो बकायदा अब नहीं रहेगा, मतलब लचक नहीं रहेगी। नहीं, वो ठीक हो जाएगा, ज़्यादा फोल्ड भी कर सकती है, फुल फोल्ड कर सकती है, वो भी आप कर लेंगे इंशाल्लाह। चल, अब सीधा करें, सीधा करें टांग, आराम से झटके फोल्ड करें, ढीला छोड़ें, फिर सीधा करें, फोल्ड करें, ढीला छोड़ें। चेक करें अभी, दोनों ठीक है। इसको फोल्ड करके देखें, बैठ के देखें, उसमें हाथ रख के बैठें, उठें, वो वाला नहीं होता, ठीक है। उल्टा लेटें, थोड़ा सा इधर होके बैठें ताकि पाँव इधर से बाहर हो, ठीक है। ये वाला घुटना है ना, ठीक है। इसका फोल्ड करें टांग को ऊपर की तरफ, ढीला छोड़ दें टांग को। चल, उठे अभी साइड का पलट के होके आराम से गिरना नहीं है पीछे से, आराम से उठें। कब से? कब से दर्द आपको? टांग में भी है, दोनों में, पाँव की उंगलियों में भी है दर्द होता है, उंगलियों में दोनों भी। ऊपर कंधों में जाओ प्रेशर, इस टांग को पीछे ले लें थोड़ा सा, इसको ढीला छोड़ दें। इधर है दर्द, इस जगह पे दर्द है, ये इस जगह पे है, यही है। टांग को ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़े टांग, इस कंधे को पीछे जाने, सर को नीचे रखें, रिलैक्स, इस कंधे को पीछे घुमाएं,
जाने ढीला छोड़ दें आप, जिस्म बिल्कुल ढीला छोड़ दें आप, ढीला छोड़ दें जिस्म, इसको छोड़ें आप, जिस्म को बिल्कुल ढीला छोड़ें, इसे घुमाएं ऐसे, साइड चेंज करें, लेटे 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 उठना नहीं, लेटे रहें, लेटे रहें, ऐसे घुमाएं बॉडी को इस करवट में आराम से नहीं हो सकते लेटे हुए, मुश्किल होती है और फिर बैठ के करना। चलें बैठ के करना, बस हो गया। टांग को सीधा करें, नीचे वाली को, ऊपर वाली को ढीला छोड़ दें, थोड़ा और पीछे लेके जाए नीचे वाली टांग को, अपने आप को पीछे नहीं लेके जाना, सिर्फ इस टांग को पीछे लेके सीधा लेटे, बस यहीं पे सीधा यूं सीधा लेटे। तो बुलाओ अरे सर उठाएं, बस रख, जिस्म को ढीला छोड़ दें, बिल्कुल बिल्कुल ढीला छोड़ें, बाजू सीधे करें, राइट में लेटे रहें, घुमाएं, रास्ता मुँह है। अभी हमारे पास टाइम इतना नहीं है कि हम यहाँ आपको हटा सकें, जो पेशेंट है, ठीक है। आपने ना घर करीब है आपका, अभी आपने घर में जाके इसी तरह से लेटना है और यहाँ कुर्सी रख के ना टांगों वाली साइड पे दोनों टांगों को उठा के ऊपर, ठीक है, और यूँ कुर्सी पर रख देनी है ऐसे, ठीक है, दोनों टांगों को ऐसे ही कुर्सी पर रखना है और ये आपने जाके लेटना है कम से कम 3 से 4 घंटे, ठीक है। उसके बाद उठेंगे तो फिर बेहतर होगा, ठीक है। अभी आप इसके जो आपका मसला है इसमें कम से कम 4 दफ़ा साइड कराना पड़ेगा तब ये ठीक हो। अभी साइड करवट पे होकर उठें, बाजू के जोर पे, कमर पे जोर भी डालना, अभी बस अभी ज़रा चेक करें, ये खिंचाव प्रेशर रिलैक्स हुआ है, ज़रा चल के चेक करें कैसा लग रहा है। 8-10 पेशेंट है, जैसे ये जैसे मैं इंशाल्लाह मिलता रहूँगा पेशेंट मिलते रहे। ये बहुत है पेशेंट, बहुत है। अभी कमर का दर्द चेक करें है या नहीं, महसूस हुआ है। सीधा चलें, कमर को सीधा रखें, चलें चलें, अभी ज़रा सा यूँ वॉक करें, थोड़ा सा चेक करें क्या सूरत हाल है। सब जगह पे जाके लेट जाएं, सीढ़ियाँ नहीं चढ़नी, मोटरसाइकिल पे नहीं बैठना, लंबा सफ़र नहीं करना, झुकना नहीं है, वजन नहीं उठाना, राजम साहब करना है तो फिर ख़त्म, कैंसल। जान से आगे तो कुछ नहीं है ना। 2 हफ्ते अपने लिए निकाल लें, 2 हफ्ते में इंशाल्लाह आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। उसके बाद फिर आप जो मर्जी है काम करें। अभी जाके सब सेंटर बिल्कुल सीधा, ढीला छोड़ दें जिसमें, गर्दन सीधी कर, कंधों में खिंचाव प्रेशर फील होता है, कंधों में खिंचाव फील होता है, रिलैक्स कर देंगे, ढीला छोड़ें, ढीला छोड़ें, हाथों की उंगलियां सुन होती हैं, बाजू में दर्द होता है, साइड करवट पे होकर लेटने को, किसी भी एक साइड करवट पे होता है। थोड़ा सा आगे, बस ठीक ठीक, इस टांग को ढीला छोड़ना, ऑपरेट तो नहीं कराया आपने, ऑपरेशन
ऑपरेशन तो नहीं कराया? सांप के कंधे पे रखें, पीछे नहीं होना, ढीला छोड़ दें जिसको, कंधे को पीछे जाने दें, घूमने दें, इसको छोड़ें, ढीला छोड़ें जिसम, सर को नीचे रखें, जिसम को ढीला छोड़ें, पीछे जाने दें कमर। साइड चेंज करें, आगे हो जाए थोड़ा, बॉर्डर पे हैं, बस सर को नीचे रखें, ढीला छोड़ दें जिसमें। सीधा होकर बैठे हैं, जिस्म को बिल्कुल सीधा करें, उठे अभी साइड करवट पे हो, साइड करवट पे होके नीचे उतर जाएं, साइड करवट में बाजू के जोर पे उठें, अभी जरा चलें, ये उठाएंगे, चल के देखें, कुछ बेहतर लग रहा है? ठीक है, बाकी लेफ्ट राइट तो नहीं है, ऊपर कंधों में खिंचाव, प्रेशर तो नहीं है। कभी कभी हो जाता है सर्दियों में, खास कर जब ठंड भी आ जाए। चले आए, वरना यही दर्द, ये जो जोड़ है ना, जोड़ में दर्द मेरा प्रॉब्लम शुरू है। सीधा लेटें, सीधा बिल्कुल सीधा लेटें, ढीला छोड़ दें, साइड करवट पे होके लेटें, हाथ कंधे के ऊपर रखें, गर्दन को नीचे रखें, गर्दन को नीचे रखें, इस टांग को ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ दें बाजू से, पीछे जाने नहीं करना, साइड चेंज करें, छोड़ दें टांग को, नीचे टांग सीधी करें, पीछे जाने दें कंधे को, ढीला छोड़ दें, चलें, साइड करवट को चेक करें, अभी गर्दन को हिलाएं, आगे पीछे जरा चलें, देखें खिंचाव खत्म हुआ है, आपका बिल्कुल ठीक है। बस एक प्रॉपर ट्रीटमेंट आप रखेंगे तो आपको फर्क पड़ेगा, आप बीच में छोड़ देंगे तो फिर तो फर्क नहीं पड़ेगा। तकरीबन कितने सेशन लेने पड़ेंगे? ये अभी आपका एक हुआ है, एक दो आपको और लेने पड़ेंगे, लेकिन ये कि फिर वो मेडिसिन आपको सारी छोड़नी पड़ेगी, बिल्कुल कुछ भी नहीं। अगर कोई और कमर के दर्द के लिए जो ले रहे हैं ना वो आप छोड़ दें, उसके अलावा आपको ब्लड प्रेशर, शुगर, एक और बीमारी है वो आप खाएं।
और कोई तकलीफ नहीं है वैसा। सिर्फ कमर जोड़ों के दर्द, इनकी कोई दवाई नहीं खानी, ठीक है ना? इंशाल्लाह बेहतर होगा।